जिंदगी इतना तो सिखा रही है कि रिश्ते सबसे रखो, लेकिन उम्मीद किसी से नहीं। और ना हकीकत भी यही है कि अक्सर जिनसे हम सबसे ज्यादा उम्मीदें लगा लेते हैं ना, एंड में सबसे ज्यादा दर्द भी वही लोग देकर जाते हैं। जिंदगी इतना तो सिखा रही है कि रिश्ते सबसे रखो, लेकिन उम्मीद किसी से नहीं। और ना हकीकत भी यही है कि अक्सर